सुपर क्ले, इसमें से ले लो पिंक कलर। ये फंसा हुआ है, बाहर ही नहीं निकल रहा था तो मुझे कैंची से काटना पड़ा। इसका एक एक कतरा बाहर निकाल लेना, जैसे हम मक्खन के पैकेट से निकालते हैं। सारे पिंक क्ले से हम एक बड़ा सा ओवल बनाएंगे और छोटी छोटी ऑरेंज आईज का बेस बनाएंगे, फिर व्हाइट कलर लगाएंगे और ब्लैक कलर। ये देखो हमारी खतरनाक और ब्यूटीफुल आईज रेडी हैं। अब बनाओ एक ट्रायंगल नोज और कट कर दो कैंची से। देखो कितनी मस्त शेप आई है। सेम प्रोसेस को रिपीट करके बनाएंगे क्लॉस। 2 हैंड्स भी बना देना और सेम हम इसके 2 बाल बनाएंगे। बस बाल 2 ही काफी है, ज्यादा मत बनाना। इट्स रेडी।